अच्छा डॉक्टर साहब, मैं कि सवाल भूल ना जाऊं, ये कान को साफ करना चाहिए, वो जो बर्ड्स होते हैं कॉटन बर्ड? हाँ सर, ये जो कान को साफ करना कॉटन बर्ड के साथ ना मुनासिब नहीं है। नहीं है? अच्छा। उसके साथ होता ये है कि बेहतियाती में वो वैक्स निकलने की बजाय वो आगे पुश हो जाती है। अच्छा। और सर इतना कुछ रास्ता है, पता नहीं चल रहा है। अच्छा। सीधा पर्दा पार हो जाता है। अच्छा। तो एज ए डॉक्टर, एज ए वैसे मजा बड़ा आता है। हम हमेशा ये तजवीज करते हैं कि लाला खुद ना करें। अच्छा। अगर हो भी तो आपने पहले ही कॉटन बर्ड को पहले समझ लेना उसकी लेंथ कितनी है। बड़े ध्यान से फिर उसको हल्के हल्के और रोटेशन के साथ, घुमाने वाली मूवमेंट के साथ आप आगे लेके जाएं। और पहले से आपको पता हो कि मैंने इतना आगे जाना है, कहीं कान के पर्दे को या हर्ट उसको भी डैमेज ना हो जाए। ये बात ओके। तो कान की सफाई, कान की अगर सफाई ना हो तो भी खांसी आती है? हो सकती है। हमारे पास कई मरीज आते हैं डॉक्टर साहब खुशक खांसी है, वजह नहीं पता। अच्छा। महीना हो गया, 6 महीने हो गया, साल हो गया, ठीक नहीं हो रही। जब हम उनका असेसमेंट करते हैं, एक्सरेज भी करते हैं और मुआयना करते हैं, तो जब बाकी मुआयना भी ठीक है, एक्सरे भी ठीक है, तो फिर हम कान देखते हैं। तो कान में कई दफ़ा वैक्स होती है, उसकी सफाई करते हैं, खांसी खत्म। खांसी खत्म। मैं अपने कैरियर के दौरान बिल्कुल, जब मैं अपने प्रोफेसर के साथ ट्रेनिंग ले रहा था पल्मोनोलॉजी की, तो एक वाकया सुनाता हूँ, बड़ा मजेदार है कि ईएनटी के एसोसिएट प्रोफेसर पेशावर से लाहौर आए थे। अच्छा। मेरे उस्ताद साहब को चेक कराने के लिए कि ये खांसी ठीक नहीं हो रही। तो उनके केस में जब कामरान चीमा साहब, प्रोफेसर कामरान चीमा साहब। नाजरीन, डॉक्टर कामरान चीमा साहब का नाम आपने सुना होगा। अगर आप लाहौर से हैं तो पाकिस्तान के टॉप के पल्मोनोलॉजिस्ट हैं वो। डॉक्टर्स हॉस्पिटल में वो हैं। और मैं अपनी वालदा को आखिरी दिनों में डॉक्टर कामरान चीमा साहब के पास ही एडमिट थी। तो डॉक्टर अमदाद अली फारूकी साहब ने डॉक्टर कामरान चीमा से ही ट्रेनिंग ली हुई है। मेरे उस्ताद लेजेंड सर। बिल्कुल सर, उनकी उंगली पकड़ के चलना सीखा है। बिल्कुल। अच्छा। तो उनके पास वो पेशावर से आए कि डॉक्टर साहब खांसी ठीक नहीं हो रही। तो पता चला जी, या जब हमने पूरी असेसमेंट की तो वो कान में वैक्स थी। अच्छा जनाब, कान साफ किया तो खांसी गई। तो इस तरह ऐसा हो सकता है। ये उन कॉजेज में शामिल है जो फिर नजरअंदाज, जो ओवरलुक हो जाए।